बड़ा दिखाई, बड़ा नाइस। चेरापूंजी के इस सुरम्य और रमणीक वातावरण में प्रातःकाल शौच के साथ प्रकृति में लीन होने का आनंद प्राप्त करने के लिए आप यहाँ के स्टे होम में सादर आमंत्रित हैं और खुले में शौच करते हुए पूरे प्रकृति का दर्शन कीजिए। आपको आत्मा परमात्मा एकाकार होने का, प्रकृति से स्वयं को अभिन्न अंग प्रकृति का होने का अगर आपको अनुभव होता है तो आप चेरापूंजी वासियों को धन्यवाद अवश्य ज्ञापित कीजिएगा। यह वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि चेरापूंजी में आने वाले पर्यटकों को यह सुरम्य और रमणीक वातावरण का दर्शन अवश्य ही प्राप्त हो।